Shall we start? We need to wait for Adit sir or we need to start Pranav? सर वो कह रहे थे तो मैम वो थोड़ी देर के बाद आएंगे शायद वो बीच में ज्वाइन करेंगे बीच में. हाँ जी ठीक है प्लीज कॉन्टिन्यू. A very good afternoon to all present here, respected principal sir, our guest alumnus Mr. Raj Bhavan, Dr. Ronika Sharma, HOD PG department, UG department, faculty members, Ms. Jasleen, coordinator IQAC, and all my dear students. The main aim of this program is to provide a platform to our alumni of our college where they can interact with their students and share their success story to their respective fields. As we know that the alumni are the brand ambassador of our institution they graduated from. As a strong alumni association can be the one of the biggest benefiters to any institution that can contribute towards various development activities of the institution. They can play an important role in the involuntary program like mentoring the students and in other areas of expertise. I hope this session will be fruitful. With this, I hand over the charge to Ms. Komal Bhamotra for formal welcome address. Good evening, everyone. I extend a warm welcome to all at the Alumni Interaction Program of our college. I find immense pleasure in introducing our illustrious alumna of B.Ed. Special Education 2006-07 batch, Mr. Raj Bhavan sir. He had been working in the field of special education for more than 10 years. He was born in a small village, Shekhpuria district, Sirsa, Haryana. He completed his B.Ed. Special Education from Meyer College of Education and master's degree in special education from RKMV University, Coimbatore. Since 2009, he worked as lecturer assistant professor in special education at Meyer College of Education, Jammu, GSS Asha Kiran Special School and Teacher Training Institute, Hoshiarpur, and Topavan College, Ganganagar, Rajasthan. We are really thankful to you for him for taking time out of his busy schedule to attend the function. The presence of such a personality in this interaction is a blessing. We hope that the students are able to seek a little guidance and imbibe something from his thoughts. Now, I request Ms. Raj Bhavan sir to start the session. इस पिपली कर दो राजपन बोल रहा उसपे पिन पे पिन पे पिन पे पिन पे राजपवन अपने आप को म्यूट अनम्यूट करो प्लीज आपकी ना आवाज नहीं आ रही मैं किसी का स्क्रीन शॉट ले लूं हाँ ठीक अभी आ रही है मैम अधिया जी हेलो अभी आ रही है मैम आवाज हाँ जी मुझे आ रही है प्लीज गुड आफ्टरनून टू ऑल मैं मायर कॉलेज ऑफ एजुकेशन का बहुत बहुत आभारी हूँ प्रिंसिपल आदित्य जी और डॉक्टर रोनिका मैम अनव सर और सारे जितने भी स्टूडेंट जो हैं बीएड स्पेशल एजुकेशन के और सारी जितनी भी फैकल्टीज हैं उन सभी का मैं तहे दिल से आभार व्यक्त करता हूँ कि उन्होंने मुझे इस एलुमनाई एक गेस्ट एलुमनाई के रूप में जो है आज कन्वर्सेशन करने का जो है मौका दिया उसके लिए मैं मायर कॉलेज का तहे दिल से आभार व्यक्त करता हूँ कि उन्होंने आज मुझे जो है वो आप लोगों के बीच में अपने विचार रखने का मौका दिया है मैं जो है जैसा कि मैडम ने अभी इंट्रोडक्शन में बताया था कि एक छोटे से गाँव में पैदा हुआ शेखुपुरिया जो कि सिरसा डिस्ट्रिक्ट हरियाणा से है और मैंने जो है अपनी पीजी जो है हिंदी में की थी मास्टर डिग्री हिंदी में करने के बाद जो है मैं जाना चाहता था हिंदी का लेक्चरर बनना चाहता था लेकिन अनफॉर्चुनेटली मेरे एक दोस्त जो है मेरे कुलीग मेरे दोस्त मिस्टर विनोद कालरा जी डॉक्टर विनोद कालरा उन्होंने शायद कहीं से ये सुना था कि बीएड स्पेशल एजुकेशन के बारे में मैं इतना नहीं जानता था स्पेशल एजुकेशन के बारे में
उन्होंने थोड़ा बहुत सुना था स्पेशल एजुकेशन के बारे में, तो उन्होंने मुझे जो है वो इस फील्ड में लेके आए, तो मैं उनका बहुत बहुत धन्यवादी हूँ डॉक्टर विनोद काला जी का कि वो जो है मुझे स्पेशल एजुकेशन फील्ड में लेके आए और उन्होंने मुझे जो है वो गाइड किया। पहले हम जो है दोनों लोग, मैं और काला जी दोनों सिकंदराबाद में NIMH में टेस्ट देने के लिए गए थे और वहां पे जो है वो हमारा एडमिशन नहीं हो पाया और उसी ईयर जो है हमारा भाग्य था, मैं कहूँ सौभाग्य था कि मायर कॉलेज ऑफ एजुकेशन को उसी टाइम बीएड की परमिशन जो है वो रिहेबिलिटेशन काउंसिल ऑफ इंडिया की तरफ से मिली थी और सबसे नियरेस्ट कहीं पे बीएड अगर स्पेशल एजुकेशन थी तो मायर कॉलेज ऑफ एजुकेशन में थी और हमने जो है वो वहाँ पे फॉर्म अप्लाई किया और हमारा जो है एक भाग्य था कि हमारा एडमिशन जो है यहाँ पे हुआ। और हमारे बैच में जो है हम 9 लोग जो है वो फर्स्ट बैच में 9 लोग जो है 11 एडमिशन हुए थे मायर कॉलेज के, जिसमें हम 9 लोग जो है वो हरियाणा से थे, तो एक बढ़िया माहौल जो है हमारा उसमें ड्यूरिंग बीएड सेशन में हमारा रहा और बहुत सारी जो है वो मीठी यादें मायर कॉलेज के साथ हमारी जुड़ी हुई है और आज भी जो है वो हम सब लोग, मैं मेरे जितने भी साथी हैं, मेरे बैचमेट जो भी हैं, उन सबके साथ आज भी मैं अटैच हूँ सभी के साथ और सभी जो है वो अच्छा कार्य इस फील्ड में कर रहे हैं। और आज भी हम लोग जब भी अगर बात करते हैं, मैं किसी से अगर बात करता हूँ, मेरे जितने भी साथी हैं बैचमेट जो हैं, तो एक बार जरूर मायर कॉलेज का नाम जो है उसमें जरूर शामिल होता है। हमारी जो यादें जो है इतनी गहरी मायर कॉलेज के साथ जुड़ी हुई है, तो हमारा ही एक फर्स्ट शायद बैच था, उसके बाद तो बहुत सारे बैच अभी निकल चुके हैं और फर्स्ट बैच में हमारी जो बहुत सारी यादें जो है मायर कॉलेज के साथ आज भी जुड़ी हुई है। और हमने जो है मायर कॉलेज में 2007-08 में यूनिवर्सिटी ने जो है यूथ फेस्टिवल ऑर्गेनाइज किया था, आज भी याद है हमें, रोनिका मैडम की गाइडेंस में हम लोगों ने जो है वो ड्रामा में पार्टिसिपेट किया था, ड्रामा और माइम के अंदर पार्टिसिपेट किया था और उसमें हमने जो है फर्स्ट टाइम मेरी लाइफ में मैंने फर्स्ट टाइम जो है वो ड्रामा में पार्टिसिपेट किया था, तो उस टाइम हमने जो है यूनिवर्सिटी से सेकंड प्राइज हम उस ड्रामा में हम लेके आए थे और माइम के अंदर जो है हम ट्रॉफी लेके आए थे। वो सारी सुपरविजन हमारे जो है वो मेरे जो है, मैं क्या कहूँ कि मेरे गाइड भी हैं जैसा भी है और मुझे प्रमोट करने वाले अगर दूसरा कोई शख्स है काला जी के बाद इस फील्ड में तो वो डॉक्टर रोहिणिका जी हैं और इनका मैं जितना भी धन्यवाद करूं उतना कम है क्योंकि मेरा बैकग्राउंड जो है वो टोटली हिंदी मीडियम का था, क्योंकि मैंने पीजी हिंदी किया था और मैं हिंदी फील्ड में ही जाना चाहता था कि मैं जाके हिंदी का एक लेक्चरर जो है वो बनूंगा, लेकिन कुछ काला जी ने मुझे प्रमोट किया, घर वालों का सपोर्ट मिला और मैं जो है स्पेशल एजुकेशन फील्ड में आया और फर्स्ट टाइम मैं जो है वो मायर कॉलेज में अंग्रेजी माध्यम मैंने अडॉप्ट किया था, इंग्लिश मीडियम मैंने जो है वो मायर कॉलेज में, वो सबसे चैलेंजिंग टास्क मेरे लिए जो वो था सेशन में और मेरे जितने बैचमेट थे उन्होंने मेरे साथ बहुत अच्छा कोऑपरेट किया और मेरे जितने भी टीचर्स जो है मायर कॉलेज में रहे सब ने मुझे अच्छे से जो है वो प्रमोट किया और मैंने जो है एक टाइम ऐसा आ गया था कि मैं जो है ये कोर्स बीच में छोड़ के जाने वाला था, एक जो जो है वो मीडियम चेंज का कोई ऑप्शन शायद उस टाइम था या नहीं था, मीडियम जो है मैं चेंज करना चाहता था और एग्जाम जो है वो 1 महीने बाद मेरे एग्जाम थे और मैं चाहता था कि मेरा मीडियम जो है वो चेंज हो, जो कि पॉसिबल नहीं था, उस वजह से मैं जो है वो ये फील्ड छोड़ना चाहता था। वो शुक्र है कि रोनिका मैडम का मैं धन्यवादी हूँ कि उन्होंने मुझे जो है वो इतने अच्छे से गाइड किया, एक पेरेंट्स की से माता पिता की तरह उन्होंने जो मुझे प्रोत्साहित किया कि आप जो है ऐसा कुछ नहीं होता, फिर मैं जो है वो सक्सेसफुली बीएड जो है वो मैंने पास आउट किया 2008 में और उसके बाद जो है उसी की बदौलत, बीएड की बदौलत जो है इंग्लिश मीडियम की बदौलत जो है मैंने आगे एमएड में जो है वो मेरा एडमिशन हुआ और एमएड टोटली जो है वो इंग्लिश मीडियम में,
मैंने एमएड किया रामकृष्ण विवेकानंद यूनिवर्सिटी से, और मेरे बैच में जो है वो मैं थर्ड पोजीशन पे था, 78% मार्क्स के साथ मैंने जो है वो एमएड मेरा सक्सेसफुली कंप्लीट किया था, और मेरे क्लास में जो है वो मेरा थर्ड था, और रिसर्च के अंदर जो है वो मैं फर्स्ट जो है वो पहला था, मेरा फर्स्ट पोजीशन थी रिसर्च में, कि मैं रिसर्च थीसिस के अंदर जो है वो मैं फर्स्ट था, मेरे क्लास में 22 का बैच था उसमें मेरा फर्स्ट था। और उसके बाद जो है मुझे फिर से जो है मायर कॉलेज ज्वाइन करने का मौका मिला एज ए लेक्चरर जो है, वो मेरी फर्स्ट अपॉइंटमेंट जो है वो मायर कॉलेज में रही, और सवा साल मैंने मायर कॉलेज में एज ए लेक्चरर जो है वो काम किया, और मैं आज भाग्यशाली समझता हूँ मेरे अपने आप को कि आप सब लोग जितने भी जो है वो बीएड के स्टूडेंट जो भी जुड़े हुए हैं कि वो आज मेरे स्टूडेंट से भी एजुकेशन ले रहे हैं, कि मिस्टर छोटू राम जो कि आपके आज यहाँ पे फैकल्टी हैं वो मेरे स्टूडेंट रहे हैं, और आज आप जो है वो मेरे स्टूडेंट से एजुकेशन ले रहे हो, और मेरे दूसरे जो है वो मेरे टीचर जो है वो पढ़ा रहे हैं। तो एज आपका तो एक वही हो गया कि आप जो है वो एक दादा से और एक पोते से आप एजुकेशन जो है वो ले रहे हो। मेरे बैच जो है वो हम 9 लोग थे, मैं 9 के 9 लोगों के साथ जो है आज भी जुड़ा हुआ हूँ, हरियाणा के जितने भी थे, और एक जो है उसमें टोटल 11 थे हम, एक जम्मू के थे मैडम नेहा कलरा जी जो कि आज SSA के अंदर जो है वो रिसोर्स पर्सन की पोस्ट पे काम कर रहे हैं जम्मू में, और बाकी जो है एक मेरे क्लास में थे राजेश, डॉक्टर राजेश धुवन जो कि आज जो है वो इम्प्लॉयमेंट ऑफिसर के रूप में कार्यरत है रोहतक डिस्ट्रिक्ट में हरियाणा में, और मेरे और क्लासमेट जो है वो काला जी जिनके बारे में आप बखूबी जानते हैं कि उन्होंने मायर कॉलेज में 3 साल जो है वो मायर कॉलेज को दिए, मायर कॉलेज में एक असिस्टेंट प्रोफेसर की पोस्ट पे उन्होंने कार्यरत रहे हैं वो, और आज जो है वो लेडी इरविन कॉलेज में असिस्टेंट प्रोफेसर की पोस्ट पे काम कर रहे हैं। तो मेरा जो है ऑल ओवर एक्सपीरियंस जो मायर कॉलेज के साथ रहा, मैं कहूँ मेरे लाइफ का जो है सबसे अच्छा अगर टाइम रहा तो वो मायर कॉलेज के अंदर जो है मेरा ड्यूरिंग स्टडी में जो है वो रहा, वो भी अच्छा रहा, और एज ए फैकल्टी मैं रहा मायर कॉलेज में तब भी मेरा एक्सपीरियंस जो है वो बहुत बढ़िया रहा मायर के साथ, और मायर कॉलेज के जितने भी स्टाफ है मैं बात करूंगा कि हायर अथॉरिटी से लेके लोअर अथॉरिटी तक जो कि स्वीपर जो क्लास के जितने भी व्यक्ति हैं वो सभी जो है वो कोऑपरेटिव है, मैं ये नहीं कहता कि कोई एक लोग मेरा टीचर जो है वो कोऑपरेटिव है, जितने भी फैकल्टी है मायर कॉलेज की सारे स्टाफ जो है वो कोऑपरेटिव है, और सभी के साथ मेरा जो है वो रिलेशन बहुत अच्छे रहे, सभी जो है आज भी वो मोमेंट मेरे वो सारे याद आते हैं जितने भी स्टाफ के साथ जो बिताए हुए ऐसी के पल, मेरे दोस्तों के साथ बिताए हुए जो पल है मायर कॉलेज में। मायर कॉलेज से निकलने के बाद मैंने एमएड किया, और उसके बाद जो है मैं मायर कॉलेज में दोबारा ज्वाइन किया, और मायर कॉलेज से मेरा जो है वो अपॉइंटमेंट हुआ था सर्व शिक्षा अभियान में हरियाणा में सिरसा में। जैसे ही मैं मायर कॉलेज से निकला तो मेरा सर्व शिक्षा अभियान में मुझे गवर्नमेंट जॉब करने का मौका मिला, और वहाँ पे मैंने सिर्फ 5 या 6 महीने जॉब की, क्योंकि वहाँ पे फील्ड वर्क जो है वो ज्यादा था और मेरा लगाव था कि मैं बच्चों के साथ जुड़ के रहूं, और इसलिए मैंने जो है वो गवर्नमेंट जॉब जो है वो छोड़ के दोबारा से मैं बच्चों के साथ रहना चाहता था, कि एक गवर्नमेंट जॉब में क्या होता है कि बच्चा जो है वो एक बच्चों से लिंक जो है वो टोटली टूट जाता है, मेरा ये मानना है। स्टार्टिंग में शायद ऐसा हो, अभी पता नहीं बच्चों के साथ टच में होते हैं या नहीं होते, मैं नहीं जानता, लेकिन उस टाइम पे जब मैंने 2010 में मैंने जब सर्व शिक्षा अभियान में एज ए रिसोर्स पर्सन ज्वाइन किया था, तो उस टाइम पे पूरे ब्लॉक में जो है वो मैं अकेला टीचर था, और सारे ब्लॉक्स में सभी स्कूलों में जाना पड़ता था, और एक स्कूल में कोई एक बच्चा मिलता था, कभी मिलता था कभी नहीं मिलता था, तो एक डाकिये का जो काम होता है वो काम जो है वो मुझे दिया गया था, जो कि मुझे टोटली बिल्कुल पसंद नहीं था, और मैं विद इन 4 मंथ और 5 मंथ में मैंने उस जॉब को जो है रिजाइन किया
और उसके बाद मैंने होशियारपुर में जेएस शासक इंस्टीट्यूट जो है उसके अंदर जो है मैंने ज्वाइन किया एज ए कोर्स कोऑर्डिनेटर। मैंने जो है वहाँ पे काम किया, डिप्लोमा चलता था और फिर मैंने वहाँ पे बीएड के लिए प्रपोजल डाला था और मेरा एक सौभाग्य था कि डॉक्टर रोनिका जी जो है वो एज ए इंस्पेक्टर जो है वो वहाँ पे आए थे और मैंने उस इंस्टीट्यूट को जो है वो मैडम मेरे टीचर की मेहरबानी से मान ले या मेरी मेहनत की वजह से और टीचर के आशीर्वाद की वजह से जो है वो फर्स्ट टाइम जो है वो मैंने 5 ईयर की बीएड जो है उस कॉलेज को दिलवाई थी जो कि बीएड फर्स्ट टाइम जो है 5 ईयर की कॉलेज को किसी को मैडम बखूबी जानती है कि किसी कॉलेज को मिलती नहीं है और मैंने वहां पे दिलवाई थी। कॉलेज ऑफ एजुकेशन गंगानगर में ज्वाइन किया एज ए एचओडी हेड ऑफ द डिपार्टमेंट जहाँ पे बीएड और डिप्लोमा दोनों कोर्सेज चलते थे और 2 साल मैंने जो है वो गंगानगर में काम किया और उसके बाद जो है कुछ फैमिली इश्यूज ऐसे रहे कि मुझे वहाँ से जो है वो जॉब छोड़नी पड़ी और मैं जो है 2017 में जनवरी 2017 में मैंने जो है वो आतम सुख आतम जो आश्रम एक छोटा सा मेंटली बच्चों का स्कूल है जिसमें अभी जो है वो जब मैंने ज्वाइन किया था तो उसमें सिर्फ 19 चिल्ड्रन थे जो कि एजुकेशन ले रहे थे और मेरे ज्वाइन करने के बाद जो है आज की डेट में जो वहाँ पे 57 चिल्ड्रन जो है वो शिक्षा और पुनर्वास की सुविधाएं जो हैं वो फ्री ऑफ कॉस्ट ले रहे हैं। तो मैं जो है वो टोटली अभी 57 बच्चों के साथ जो है वो पूरा टच में हूँ और मेरी देख रेख में बच्चे जो है वो अच्छे से एजुकेशन ले रहे हैं, रिहेबिलिटेशन फैसिलिटीज जो है वो ले रहे हैं। तो मैं एक अपने आप को सौभाग्यशाली मानता हूँ कि आज जो है मैं डायरेक्टली बच्चों के साथ जुड़ा हूँ। और आप जो है जितने भी स्टूडेंट बीएड स्पेशल एजुकेशन के यहाँ पे जुड़े हुए हैं मैं मानता हूँ कि आप भी बहुत सारे सौभाग्यशाली हैं कि आपको इस फील्ड में स्पेशल एजुकेशन फील्ड में आने का मौका मिला है। बहुत सारे लोग हो सकता है कि आप में से कुछ सोचते हो कि हम पता नहीं गलत फील्ड में फंस गए हैं, कैसे आगे हमारा फ्यूचर क्या होगा। सभी के मन में नो डाउट, हम जब थे बीएड में स्पेशल एजुकेशन में तो हमारे मन में भी ये डाउट्स थे, लेकिन जब आप किनारे पे खड़े रह के समुन्द्र की गहराई का अंदाजा नहीं लगा सकते कि आप पानी जो है वो नदी की गहराई का अंदाजा हम नहीं लगा सकते किनारे पे खड़े होके, जब हम पानी में उतरते हैं तब हमें पता लगता है कि कितनी गहराई है। जब आप इस फील्ड में उतरोगे तब आपको ये पता लगेगा कि कितने अपॉर्चुनिटीज जो है इस फील्ड के अंदर है, कितने अवसर जो है इस फील्ड के अंदर है। तो आप जो है वो बहुत सौभाग्यशाली हैं। तो आप जो है एक बार इस नदी में उतर के देखिए, जब आपका बीएड जो है वो कंप्लीट होने वाला है, शायद अभी आपका अभी थर्ड सेमेस्टर में आप हैं तो आप टीचर तो आप बन चुके हैं, स्पेशल एजुकेटर आप बन चुके हैं और आप अपने आप को जो है इस विशेष शिक्षा के क्षेत्र में जो है उस गहराई में इस नदी में आप अपने आप को उतारिए। जब आप उतरोगे तभी तैरना सीखोगे। केवल डिग्री लेने से जो है वो आपको जो है इतनी नॉलेज जो है वो गेन नहीं होती। डिग्री एक अलग चीज है, डिग्री में वो प्रैक्टिकल नॉलेज आप कभी नहीं सीख पाओगे। जब आप फील्ड में जाओगे बच्चों के साथ आप सिर्फ अभी प्रैक्टिकल के लिए आप 1 घंटे के लिए जाते होंगे या 1.5 घंटे के लिए जाते होंगे, लेकिन जब आप फील्ड में जाओगे 8-9 घंटे या 10 घंटे जब आप बच्चों के साथ बिताओगे तब आपको पता लगेगा कि इस जो आपने बीएड एजुकेशन जो है वो बीएड स्पेशल एजुकेशन कोर्स किया है उसका क्या महत्व है, क्या इम्पोर्टेंस है। तो आप अपने आप को जो है आप उस गहराई में आप उतारिए एक बार और फिर देखिए आपको इतना आनंद आएगा काम करने का। जब आप बच्चों के साथ होते हो तो आपकी सारी टेंशन जो है वो खत्म हो जाती है। कभी आप बच्चे को गौर से देखना कि कभी भी बच्चे के चेहरे से स्माइल जो है वो कभी नहीं जाती। चाहे आप बच्चे को डांट दीजिए लेकिन
बच्चा फिर भी आपके पास ही आएगा वापस दोबारा, तो आप जो है वो अपने आपको इस काबिल बनाइए कि बच्चे जो है वो आपसे लगाव रखे। आप देखेंगे कि बहुत सारे बच्चे ऐसे भी होंगे जो अपने फैमिली मेंबर के साथ उनका लगाव नहीं उठता, लेकिन एक टीचर के साथ जो है उनका लगाव जो है बहुत ज्यादा होता है। तो आप अपने आपको आप इस काबिल बनाइए, प्रैक्टिकल नॉलेज जो है वो सबसे ज्यादा गेन कीजिए, जितनी हो सके आप प्रैक्टिकल नॉलेज लीजिए, क्योंकि जब फिल्म में जाओगे तो वो सिर्फ आपकी थ्योरेटिकल नॉलेज कोई नहीं पूछता, सिर्फ आपकी प्रैक्टिकल नॉलेज क्या है, आप बच्चे के साथ कितनी देर तक आप जो है वो बच्चे को एंटरटेन कर सकते हैं, कितना उसको स्टूडेंट्स प्लीज अभी कनेक्टेड रहना, शायद उनका कोई इंटरनेट का इश्यू है। We will wait for him to rejoin. And meanwhile, I request everyone to think some questions for the interaction. You need to interact with him also. So, आप कुछ questions अगर पूछना चाहते हो तो उसकी भी थोड़ी सी अपने दिमाग में preparedness रखो। उधर बैठे हैं ना चंबा में, उधर पर उधर पंजाब में होते हैं ना आवाज आ रही है मैम? हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। हेलो, हाँ जी, हाँ जी, कर, हाँ जी, हाँ जी, बोलो बोलो राष्ट्रपति, आ रही आवाज। सभी जो है वो जितने भी बीएड स्पेशल एजुकेशन के स्टूडेंट मेरे साथ जुड़े हुए हैं और उन सभी को जो है वो उनके उज्जवल भविष्य की कामना करता हूँ कि आप इस फील्ड में आए हैं और कुछ जो है वो अपने अच्छे एक्सपीरियंस जो है वो जितने भी आपके मायर कॉलेज से जितने भी एक्सपीरियंस आप लोगों ने गेन किए होंगे, बहुत सारे अच्छे एक्सपीरियंस आप लोगों ने रहे होंगे,
वो सारे एक्सपीरियंस जो हैं वो आप लोग अपने जाके फील्ड में जो है वो बच्चों के साथ शेयर करें, इंस्टीट्यूट में, किसी भी इंस्टीट्यूट में अगर आप जाते हैं, और उसमें जाके अपने एक्सपीरियंस जो है वो शेयर करें। और माया कॉलेज की बदौलत है कि आज मेरी जो है वो 6 बुक्स जो हैं और स्पेशल एजुकेशन की पब्लिक हो चुकी हैं, और जिसमें 2 बुक्स अभी मैंने माया कॉलेज को जो है वो डोनेट किए हैं लास्ट मंथ जो है। और मैडम जो है नेहरू मैडम का मुझे जो है वो मैसेज आया था कि आपकी बुक्स जो है वो मिली हैं और बहुत अच्छे आपने जो है उसमें लिखा है, बहुत अच्छे से आपने जो है वो बुक्स में अपने व्यूज दिए हैं। तो मैं वो धन्यवादी हूँ मैडम का कि उन्होंने मुझे प्रोत्साहित किया है, और आज उन्हीं की बदौलत है कि मैं इस मुकाम पे जो है वो पहुंचा हूँ। एक मायर कॉलेज की बदौलत है, मायर कॉलेज ने ही मुझे इस काबिल बनाया है। तो मैं मायर कॉलेज का तहे दिल से धन्यवादी हूँ, और जितने भी स्टूडेंट मेरे साथ जुड़े हुए हैं उनका भी मैं तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने जो है वो मेरे विचार सुने। और मैं आपके उज्जवल भविष्य की कामना करता हूँ कि आप इस फील्ड में आए हैं, आपने मायर कॉलेज को जो है ज्वाइन किया है, मायर कॉलेज में आपने एजुकेशन गेन की है, जो भी नॉलेज आपने यहाँ से गेन की है, और आपको भविष्य में लाइफ लॉन्ग तक मैं ये आपको गारंटी दे सकता हूँ कि आपके लाइफ लॉन्ग जो जितनी आपने नॉलेज यहाँ से गेन की है वो आपके पूरी लाइफ भर जो है वो आपको काम आएगी। थैंक यू ऑल। थैंक यू सर। सर मैं कुछ आपसे पूछ सकता हूँ थोड़ा सा? जरूर सर, जरूर। अच्छा सर, ये है कि आपकी लाइफ के अंदर जो मायर कॉलेज का इम्पैक्ट था सबसे ज्यादा किस चीज के ऊपर आपका है, पर्सनली आप क्या समझते हो कि क्या रहा? मायर कॉलेज का मैं किसी एक चीज के बारे में नहीं कह सकता कि ये सिर्फ एक ही पर्टिकुलर पॉइंट पे मेरा जो है वो मायर कॉलेज का इम्पैक्ट रहा हो। मेरे पूरे ऑल ओवर डेवलपमेंट की अगर बात करूँ तो मायर कॉलेज का अहम रोल है। जैसा कि मैंने आपको वाक्य बताया था कि मैं तो इस फील्ड में जो है इस फील्ड को छोड़ने वाला था, तो मायर कॉलेज की ही बदौलत है कि आज मैं इस फील्ड में जितनी भी सक्सेस मैंने हासिल की है तो वो मायर कॉलेज की बदौलत है। तो मैं मानता हूँ कि इस स्पेशल एजुकेशनल फील्ड में आने की जो मुझे प्रोत्साहित किया गया, प्रमोट किया गया, तो वो मायर कॉलेज के द्वारा। कोई सबसे इंपॉर्टेंट इंजॉयबल मोमेंट जो मायर कॉलेज की थी, कोई क्लास के अंदर, कोई एक्टिविटी के अंदर, जो एक यादगार हमेशा के लिए याद बन के रह गई हो कोई? हाँ, मैंने कहा ना अभी जो है हमने फर्स्ट टाइम मेरी लाइफ में जो है मायर कॉलेज में मैंने ड्रामा में पार्टिसिपेट किया था। okay. और उस टाइम हमारे जितने भी हम क्लासमेट थे सभी ने पार्टिसिपेट किया था उसमें सिर्फ, और उसमें हमने मेरी लाइफ का मैं बोलूँ फर्स्ट अचीवमेंट था कि हमने ड्रामा में जो है वो सेकंड प्राइज जो है वो हासिल किया था। तो सबसे इंजॉयबल मोमेंट जो है वो मेरी लाइफ में वही था, और एक माइम में जो है हमने फर्स्ट टाइम माइम में पार्टिसिपेट किया था और हमने फर्स्ट प्राइज यूनिवर्सिटी से लेके आए थे, तो बहुत इंजॉय हमने किया। मैडम बैठे हैं रोनिका मैडम, वो ज्यादा जानते हैं कि हमारे बैच ने जितना इंजॉय किया शायद ही कोई बैच उसके बाद निकला हो इंजॉय जितने किया होगा। रोनिका मैम आप कुछ क्वेश्चन पूछेंगे? मैं राजभवन से काफी क्वेश्चन पूछती रहती हूँ आई बिलीव, पर आज फॉर्मली एक क्वेश्चन मैं बताना चाहूंगा कि मेरा लाइफ पार्टनर भी मुझे मायर कॉलेज से ही मिला। मैं राजभवन से एक ही क्वेश्चन पूछना चाहूंगी कि राजभवन, जो प्रैक्टिकल्स में आपको हमने स्किल्स या मायर कॉलेज के उस वक्त के करिकुलम में जो स्किल्स थी आपके पाठ्यक्रम में, जो भी स्किल्स थी प्रैक्टिकल को लेके, वो किस हद तक आपको आज भी काम आ रही है फील्ड में? देखिए मैम, आज भी जो है वो जितनी स्किल की आपकी जो है वो एक बुकलेट, आप प्रैक्टिकल की बुकलेट हमारे टाइम में येलो कलर की बुकलेट होती थी, और आज भी उसी बुकलेट से जो है वो मैं टीच कर रहा हूँ। तो आप सोच सकते हैं कि प्रैक्टिकल नॉलेज कितना अच्छे से जो है वो हमें वहां से मिला, और जिसको आज भी जो है वो मैं मेरे स्टूडेंट को जो है वो फॉरवर्ड कर रहा हूँ। थैंक यू सो मच। थैंक यू मैम। कोई और क्वेश्चन? कोई और क्वेश्चन बच्चों आप भी पूछ सकते हो कुछ क्वेश्चंस?
रोनिका मैम आप हाँ बोलिए। मैं चाहूंगी कि हमारे स्टूडेंट्स को ये क्वेश्चन पूछें सर से, इंटरेक्ट करें राजभवन से। महिमा पूर्ति रूपाली निशु रिद्धि अगर आप हैं, आवाज आ रही है तो पूछें अपने आप को म्यूट कर। हाँ पूर्ति पूछें सर से, कुछ भी पूछें, इंटरेक्ट करें। यस सर। मैम सर से मैं पूछना चाहूंगी एमएड के बारे में कि मतलब जैसे हम बीएड में इंटरेक्ट करें स्टूडेंट के साथ, अगर हम एमएड परस्यू करना चाहते हैं आगे तो उसके कितने बेनिफिट्स हैं, हमें प्रैक्टिकल एक्सपीरियंसेस और क्या ज्यादा मिल सकते हैं जो हम अप्लाई कर सकते हैं अपने स्टूडेंट्स के साथ। आप जो है वो बीएड के बाद जब भी आप एमएड में जाना चाहते हैं वेल एंड गुड, बहुत अच्छी बात है कि आप जो है फर्दर स्टडी कैरी ऑन रखना चाहते हैं। एमएड में जो है आपको एक रिसर्च की नॉलेज जो है वो डीपली आपको एमएड में दी जाती है, जिसमें आपको जो है वो बच्चों के साथ जो है वो एक प्रैक्टिकल बहुत ज्यादा जो है उसमें आपको एक रिसर्च का ही पॉइंट जो है वो सबसे ज्यादा होता है कि आप किस तरीके से जो है अपने आप को जो है वो ज्यादा इम्प्रूव कर सकते हैं, क्योंकि हर एक फील्ड में एक रिसर्च का अपना एक मेथड होता है। तो आपको रिसर्च की जो नॉलेज जो है सबसे ज्यादा रिसर्च की नॉलेज जो है वो उसमें एमएड में मिलती है, और जहाँ से आपको जो है वो कहना चाहूंगा मैं आपको कि आपको डायरेक्टली जो है वो 6-7 महीने तक आप जो भी आप टॉपिक लेते हैं, जो भी रिसर्च का आप टॉपिक लेते हैं, उसमें आपको एक जितनी भी स्टडीज रिलेटेड स्टडीज है वो आपको पढ़ने का मौका मिलता है, और उनके बेस पे जो है वो आप क्रिएट करते हैं, और वो स्टडी जो है आपके जब भी आप फील्ड में जाते हैं तो वो आपको इम्प्लीमेंट करने का मौका जो है वो मिलता है। तो जो बीएड है वो आपका बेस है, जब आप एमएड करते हैं तो सिर्फ उसमें एक ही कंपोनेंट जो है वो एक्स्ट्रा है, वो रिसर्च का एक्स्ट्रा होगा, बाकी जो कंपोनेंट है वो सेम है। प्रैक्टिकल वो आप पे डिपेंड करता है कि प्रैक्टिकल नॉलेज आप किस तरीके से आप उसको बढ़ाना चाहते हैं। अगर आपने अच्छे से प्रैक्टिकल बीएड में किया है तो एमएड में आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, एमएड में आपको कोई परेशानी नहीं होगी। राजभवन सर गुड आफ्टरनून सर। गुड आफ्टरनून सर। गुड आफ्टरनून सर। गुड आफ्टरनून सर। वेलकम वेलकम। थैंक यू सर। थैंक यू। तो आज हमारे कॉलेज ने आपके साथ एक इंटरेक्टिव सेशन रखा है तो बड़ा अच्छा लगा कि सर धूमनाई के साथ जुड़ रहे हैं। मेरा भी कॉलेज है सर। बिल्कुल, तो बहुत अच्छी बात है। आई एम श्योर कि सेशन जो है वो अच्छा जा रहा होगा। मेरी एक्चुअली एक मीटिंग थी पर मैंने कहा कि चलो बीच में मैं 2 मिनट के लिए आऊंगा और आपसे जरूर मिलूंगा, और उम्मीद करता हूँ कि आज बच्चों को काफ़ी अच्छा लगेगा आपका इंटरेक्शन, और काफ़ी क्वेश्चंस होंगे उनके जो वो पूछना चाहते हैं, क्योंकि आप एक सक्सेसफुल स्पेशल एजुकेटर रहे हैं और यहाँ पर आपने अपनी कोर्स भी किया है और यहाँ पर काम भी किया है, तो आपके पास दोनों चीज़ों का एक्सपीरियंस है, और अभी बड़ी अच्छी जगह पर आप काम कर रहे हैं, तो मुझे उम्मीद है कि स्टूडेंट्स को आपसे इंटरेक्ट करके बहुत फ़ायदा होगा, और उनके जो कई अपने करियर को लेके जो डाउट्स होंगे या जो वो ऑप्शंस क्या एक्सरसाइज कर सकते हैं उनके बारे में आज उनको ज़रा क्लैरिफिकेशन मिलेगी। तो मैं प्रणव सर का बात करता हूँ कि उन्होंने ये इंटरेक्शन सेशन ऑर्गेनाइज कराया और आगे भी कई और अलुमनाए के साथ इंटरेक्ट करेंगे, और बीएड स्पेशल एजुकेशन डिपार्टमेंट जो है वो वाकई में हमारा एक स्पेशल डिपार्टमेंट है, क्योंकि इकलौता हमारा ही कॉलेज है जहाँ पर ये बीएड स्पेशल एजुकेशन का जो प्रोग्राम है ये रन होता है। तो हम चाहेंगे कि आगे जाके आपकी एसोसिएशन के साथ हम यहाँ पर पीजी प्रोग्राम भी स्पेशल एजुकेशन में शुरू कर सकें, और फिर हम स्टूडेंट्स को मास्टर्स लेवल की जो डिग्री है उसमें भी एजुकेशन यहाँ प्रोवाइड की जा सके। तो आई वुड यू नो लाइक टू रियली थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस फॉर टुडेज सेशन, and I also thank the alumni and placement committee for organizing this particular program. So मैंने एक meeting के लिए क्योंकि जाना है तो मैं request करूँगा प्रणव सर से और आपसे कि अपने इस program को आप जारी रखिए,
और बच्चों के साथ इंटरेक्ट करिए और जो भी उनके कुछ डाउट्स हैं उनके, और इनको एजुकेट करिए और कैसे हेल्प कर सकते हैं आगे उनकी करियर ग्रोथ को बढ़ाने के लिए. सो थैंक यू वेरी मच फॉर कमिंग एंड इंटरेक्टिंग विद द स्टूडेंट्स. थैंक यू. थैंक यू सर. थैंक यू. राइट राइट. योर क्वेश्चन. यस सर. एनीबॉडी. यस सर. सर इफ वी आर नॉट प्रसूइंग विद एमएड स्पेशल एजुकेशन तो हम उस केस में ऑनलाइन कोर्सेज कौन से कर सकते हैं ताकि हम अपग्रेडेड रहें आफ्टर बीएड. ऑनलाइन कोर्सेज जो है वो आरसीए जो है रिपोर्टेशन काउंसिल ऑफ इंडिया ऑनलाइन कोर्सेज जो है वो स्पेशल एजुकेशन के नहीं करवाती है. वैसे ऑनलाइन जो वर्कशॉप सेमिनार वगैरह जो भी होते हैं वो आप अटेंड कर सकते हैं, लेकिन ऑनलाइन कोर्सेज जो है वो ऑनलाइन कोर्सेज कोई भी नहीं है. स्पेशल एजुकेशन में जितने भी कोर्सेज हैं या तो वो कॉरेस्पॉन्डेंस हैं या फिर रेगुलर है. कॉरेस्पॉन्डेंस भी कोई एक दो यूनिवर्सिटी होंगी जो कॉरेस्पॉन्डेंस कोर्सेज जो करवाती हैं स्पेशल एजुकेशन के, अदरवाइज जो है जितने भी कोर्सेज हैं वो रेगुलर कोर्सेज हैं. तो स्पेशल एजुकेशन का ऐसा ऑनलाइन ऐसा कोई कोर्स नहीं है सर. और क्या क्या हमारे पास ऑप्शंस हैं बीएड के बाद जिसमें मतलब हम जा सकते हैं अगर हमें आगे इस फील्ड को परस्यू करना है तो, एमएड के अलावा और कौन कौन से आप जो है वो अगर आप फर्दर स्टडी के लिए जाना चाहते हैं तो फिर तो एमएड आपके लिए ऑप्शन है. अगर आप टीचिंग में जाना चाहते हैं तो फिर आपके साथ बहुत सारे ऑप्शन है. कौन कौन से कॉलेजेस हैं जी सर? कौन कौन से कॉलेजेस है ऑल ओवर इंडिया जहाँ पे हम एमएड स्पेशल कर सकते हैं? नेशनल इंस्टीट्यूट सिकंदराबाद में है, विजन दिल्ली में है, और रामकृष्णा मिशन यूनिवर्सिटी जो है वो कोयम्बटूर में है, और आपके एक फरीदाबाद में जम्मू मतलब नियर टू जम्मू जैसे चंडीगढ़ वगैरह वहां पे कोई कॉलेजेस हैं? चंडीगढ़ में आप जा सकते हैं, जीआरआईएम इंस्टीट्यूट चंडीगढ़ में है, सेक्टर 31A में है, 38A में है शायद, उसमें आप जा सकते हैं, वहां पे भी एमएड चल रही है. सर उनका भी कोई एंट्रेंस वगैरह होता है जैसे मतलब नॉर्मल सारे एमएड का? एमएड का कोई एंट्रेंस नहीं है उसमें, आप जो है वो यूनिवर्सिटी में अप्लाई करना होता है और यूनिवर्सिटी की मेरिट लिस्ट बनती है और उसमें आपका मेरिट लिस्ट में नाम आता है तो आप एडमिशन ले सकते हैं. ओके सर, थैंक यू सर. ओके वेलकम. कोई और क्वेश्चन? हेलो, गुड आफ्टरनून सर. मेरा एक क्वेश्चन था आपसे. जी जी सर, योर फ्यूचर कनेक्शन विद माइर कॉलेज. हाँ जी, योर फ्यूचर कनेक्शन विद माइर कॉलेज. फ्यूचर कंट्रीब्यूशन विद माइर, जैसे भी मुझे मौका मिलता है अगर किसी भी चीज के लिए, अगर मायर कॉलेज में अगर जो भी सुविधाएं देने का है कोई भी मेरे से जो भी बन पड़ता है मैं वो करने के लिए तैयार हूँ, कोई दिक्कत नहीं है. क्योंकि मायर कॉलेज जो है वो वही कॉलेज है जिसने मुझे यहाँ तक पहुंचाया है, स्टैंड किया है. और नो डाउट जो भी इन फ्यूचर होगा मैं जरूर मायर कॉलेज के साथ जो है वो टच में रहूंगा, और जितने भी जिनके साथ भी मैं टच में हूँ उनको भी मायर कॉलेज के बारे में जो है वो बताऊंगा, तो हो सकता है कि इन फ्यूचर मायर कॉलेज को उस चीज का बेनिफिट होगा. सो थैंक यू सर फॉर आपका अपना टाइम देने के लिए, अपना वैल्यूएबल टाइम. सो चाहते हैं कि इन फ्यूचर भी आपकी हमारे साथ जुड़े रहोगे और ऐसे ही कुछ सेशन हमारे पास. ठीक है जी. थैंक यू सर. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू सर. थैंक यू वंस अगेन. मायर कॉलेज का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ और सभी फैकल्टीज सभी स्टूडेंट का भी धन्यवाद करता हूँ. धन्यवाद. थैंक यू डियर स्टूडेंट्स, यू मे लीव नाउ. थैंक यू सो मच फॉर योर काइंड कोऑपरेशन. थैंक यू मैम. ओके मैम, थैंक यू सो मच. अच्छा नहीं लगेगा. थैंक यू मैम. सर प्लीज स्टॉप रिकॉर्डिंग. तो बच्चा ना सर प्लीज स्टॉप रिकॉर्डिंग.
इसीलिए बोल रहा हूं।